अस्सलाम वालेकुम जी, मैं इस वक्त मौजूद हूँ प्रिसन 16 1200 नंबर प्लॉट जो कि 272 गज में इस वक्त अंडर कंस्ट्रक्शन है। कंक्रीट का काम इस वक्त यहाँ पर जारी है। कंस्ट्रक्शन अपडेट आपको देने के लिए बेसिकली यहाँ पर आए हैं। जो भी हम काम करते हैं आप तक वीडियो के ज़रिए जो अपडेट है प्लॉट की कंस्ट्रक्शन की वो आप तक पहुँचाते हैं। तो इस वक्त प्रिसन 16 के अंदर कंक्रीट का काम जारी है। अदर साइट्स पे भी हमारा काफ़ी काम इस वक्त जारी है। अगर आप भी कोई इन्फॉर्मेशन लेना चाह रहे हैं कंस्ट्रक्शन के हवाले से, दीगर नंबर पर कॉन्टेक्ट करके मज़ीद इन्फॉर्मेशन हमसे कलेक्ट कर सकते हैं। जज़ाकल्लाह।